मतलब आप सबने तो सुना ही होगा कि इंडिया को सोने की चिड़िया बोला जाता था। हम में से ज्यादातर लोग क्या सोचते हैं सोने की चिड़िया का मतलब कि हमारी इंडिया की धरती पे बहुत ज्यादा सोना होता था, हमारी धरती में से बहुत ज्यादा सोना हीरे चांदी निकलते थे, इस वजह से वो सोने की चिड़िया बोली जाती थी। नहीं, उस गुड्स को हम बाहर दूसरी कंट्री में सेल करते हैं, इसको बोलते हैं सरप्लस। अब जब हम बाहर दूसरी कंट्री में सेल करेंगे तो हमें डबल इनकम आएगी। पेपर मनी की जगह क्या होते थे, गोल्ड एंड सिल्वर गुड्स बाहर सेल करके सबसे ज्यादा सोना हमारे इंडिया में इसलिए ही पाया जाता था क्योंकि सबसे ज्यादा गुड्स हमारी कंट्री बाहर सेल करती थी और वो उसके बदले में जो है हमें मनी मिलती थी वो गोल्ड एंड सिल्वर होते थे।